सर ये बताइए आप कहाँ से हैं? जी डिवाइस है डिवाइस से। जी और मैम भी? जी अच्छा, ड्यूटी कहाँ पर है आपकी? गोंडा गोंडा। जी। और मैम की? बधाई बदायूं। तो आप ड्यूटी करते हैं तो सर ये मैडम को तो आपकी क्या नाम है सर्वाइकल था, बहुत जबरदस्त वाला सर्वाइकल था। जी। हाँ मैम, कब से था आपको सर्वाइकल? मुझे 7-8 महीने हो गए। 7-8 महीने हो गए। और ये दोनों टीचर हैं, अलग अलग हैं, ये ऊपर भगवान की दुआ है कि ये दोनों टीचर हैं। और क्या नाम है मतलब आप भी टीचर ही हैं। तो सर ये बताइए आपका था पूरी शरीर डैमेज हो रहा है आपको कितने साल से? 15 साल से बता रही थी आपको? करीब 10 साल से। 10 साल से। जी जी 10 साल से था आपको। और 10 साल से आपने कहाँ कहाँ दिखा लिया? मैंने कई डॉक्टरों को दिखाया लेकिन मुझे कोई रिलीफ नहीं रिलीफ नहीं मिला। आप यहाँ पूरे विश्वास के साथ में आए जी, जी। और आने के बाद में आपको ट्रीटमेंट लिया। आपने 3 दिन लिया है शायद? जी जी हाँ चौथा दिन है आज। अच्छा हाँ। तो आपने ट्रीटमेंट लेके मैम आपको कैसा लगा? मुझे बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा लगा। हाँ, एकदम। तुम बताती थी मेरे सिर में दर्द रहता होता है। नहीं, सिर दर्द तो उससे हुआ ही ना, लेकिन ये ना बिल्कुल भी नहीं ऐसा दर्द, घूमती ना थी तो बिल्कुल आराम से, कोई तनाव वो भी नहीं, खिंचाव होता था नसों में, बिल्कुल आराम मुझे। हाँ, और बड़े तनाव में रहती थी। तो इसमें तनाव में बहुत रहता है इंसान। आप भी तनाव में। आपको कैसा लगा ट्रीटमेंट लेने के बाद में? करीब मेरे को 70% 70% आ रहा है। वो बाकी भी हम ठीक कर देंगे आपको, जी, जी। क्योंकि आप पास के ही जी। हैं। और आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं होगी। जब भी आपको छुट्टी हो जी। आप दोनों आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए छुट्टी मिलती है, ऐसी बात नहीं है। आप सरकारी सर्विस मैन है और ज्यादातर तो मतलब कहने में स्कूल छुट्टी होती है। जी, जी। कोई ना कोई त्योहार में छुट्टी होती है तो आप ट्रीटमेंट ले सकते हैं। कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है और हम देंगे आपको ट्रीटमेंट। ठीक है, आप टेंशन फ्री ट्रीटमेंट लें। थैंक यू बहुत धन्यवाद।